अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, प्रोफेसर मोहम्मद अयूब जानते तो होंगे ही। तो ये है हमारे पास दरिया का मंजर। ये मेरा सामान पड़ा हुआ है, ये दोस्त है हमारे। तो ये हमारे भाई आ रहे हैं, ये हमारे भाई हैं। ये दाने लगे हैं, तो ये भी आप वीडियो बनाएंगे जी। ज़रा पकड़ी का बस वीडियो बनानी जल्दी थले रख दे नहीं, अब निकालने ये जनाब नाज़रीन, ये दो में रखे हैं। अब आपको दो दाने भी अंदर पड़े हुए वो भी दिखाते हैं, क्योंकि वापसी का प्रोग्राम बना रहे हैं। तो जाने से पहले हम चाहते हैं कि आप लोगों को दिखाया जाए। सर ये दरिया का मंदिर भी दिखाएं इसी तरह घुमा के ना पूरा। अब आपको दो दाने जाली में हैं, वो भी आपको ना उस जाली जाली निकाल ली है। एक जाली ये है, इसमें ये एक मराह है, छोटी है, उसी साइज की है जो उस साइज की थी। तो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू, आई लव यू टू ऑल ऑफ यू। अल्लाह हाफिज़।